अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम माही खान है और मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। मगर वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, वीडियो के साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा, क्योंकि ये वीडियो भी मेरी दूसरी वीडियोस की तरह बहुत मज़ेदार होने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके मेरी हौसला अफजाई का बाइस बने। इस बारे में आपके जहन में कोई भी सवाल है तो इसे कमेंट बॉक्स में लाजमी शेयर करके मेरी तरफ से प्यार भरा जवाब हासिल करना। रात की आगोश में चांद सोया है, मोहब्बत का जादू हर सिमत खोया है। चांद भी तेरी रोशनी में निखर जाए, हवा भी तेरे लिम्स को छूकर गुनगुनाए। मेरे ख्वाबों की वादी में आ जाना, मेरे जज्बात के दरिया में बहा जाना। नींद की परी भी रुक कर देखे, जब मेरी मोहब्बत तुझे धमकी दे। ये चांदनी, ये मौसम, ये रात का लम्हा, हर पल मेरा प्यार तुझे दे संदेशा। सो जा मेरे प्यार, मेरे लिम्स में रहे, मोहब्बत की दुनिया में तू ही चमके, मोहब्बत की दुनिया में तू ही चमके। अब मैं अपनी वीडियो को इख्तिताम की तरफ लेकर चलती हूँ और उम्मीद करती हूँ आपने मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और प्यारा सा कमेंट किया होगा। जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक इसके इंतज़ार में रहिएगा। बहुत शुक्रिया।